अच्छा तब ने शुगांग लगे जरा हाय गुम्बद वाले शिंगला गुंडू संता हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। ये मेरा इस वीक का ट्रैकिंग है। तो हम इधर आया है अपने फ्रेंड के साथ। तो बहुत ज़्यादा घना जंगल है और अभी तो बहुत ज़्यादा जंगल हो गया, तो उसके कारण रास्ता भी नहीं है। बहुत मुश्किल का सामना मुश्किल से आना पड़ता। और शूज़ भी पूरा गीला हो गया, सारे गीले। और लीच बहुत है, कांटा भी है मुझे बहुत सारा। Шаша de bing. Tashila. Ja, Thai chicken do, Thai sabi na. तो ये मतलब मिरर। ओ, ये है वाटरफॉल। Wow, she can swim very well. तो हम नहाने तो आया था, पानी गंदा हो गया है, लेकिन धूप खिलने लगा। अभी एक घंटा पूरा बारिश हुआ, पूरा गीला हो गया, फिर भी मज़ा आ गया। अभी रास्ता तो बहुत ख़राब है, अभी इस समय में तो नहीं आना ही बेटर होगा। मैं पिछले बार आया था अप्रैल मई में आया था, उस टाइम पे तो बहुत अच्छा रास्ता था और घास भी नहीं थे, जंगल नहीं था, सब क्लियर। तो अभी तो बहुत ज़्यादा जंगल हो गया है बारिश के कारण। और अभी बारिश के बाद हम लोग पहला आदमी है लगा जो यहाँ आया है। रास्ता तो बना दिया, अगले बार आएंगे, अगले महीने फिर आएंगे, उस टाइम पे थोड़ा मज़े से एंजॉय करेगा। ये इंडोनेशिया और यहाँ पे हम लोग बहुत ज़्यादा लोग हैं। ये रशिया से है, ये रशिया से है, तो इंटरनेशनल है। मैं इंडिया से। हेलो।
तो अभी हम निकल रहे हैं चल ला मिंदो आती कम स्लोली बाप रे इस बार तो बहुत मुश्किल हुआ लेकिन मज़ा भी बहुत आया पानी का कलर ही चेंज Gyo, Mindo, gyo. This. Leech. Yeah, so many. It's look bleeding. Yeah. It's okay. Bad blood going out. It's good therapy. बीमारी वहाँ दे रहे। ए, दे रहे।